ये बाहर का ब्रांड ये है। बाहर का ब्रांड है और ये है नो फ्रॉस्ट पंखे वाला। इन पे बर्फ खाना भी है। अच्छा, ये बर्फ खाना हाँ, भी ये है। ऊपर बर्फ खाना है, वाह नीचे यार, फ्रिज है। ये एल का भी है, फुल साइज है। ये देखिए, ये भी फुल बर्फ साइज है खाना भाई। भी बड़ा से, गारंटी कार्ड भी इनके साथ अवेलेबल है। सही है, ये दोनों पीस इस तरह ही है, दोनों दोनों सेम सेम, मॉडल है। बिल्कुल अलग। कैन वोट पीस है, ये कैन मोड के। ये देखो। अरे वाह यार, बेहतरीन, बिल्कुल पहल वाला। ये पेल के पुराने मॉडल है, लेकिन जी, गैस वगैरह जेन्युइन है। सही है। इंडियन गैस में ये हाँ, पड़ा हुआ है, 9 देखें, साल ये तक गारंटी है। ये वारंटी कार्ड है इसका 9 साल।